इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑनलाइन घर पे बैठ के टाइपिंग कैसे करें। तो गाइज मेरा नाम है राम और आप देख रहे हैं द स्टूडेंट पॉइंट। गाइज इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि घर पे रह करके आप ऑनलाइन टाइपिंग कैसे करेंगे। इसके लिए हमको सबसे पहले गूगल पे आना होगा। गूगल के क्रोम में आकर के हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं लिखते हैं सरकारी सिलेक्शन टाइपिंग। सरकारी सिलेक्शन टाइपिंग लिखने पर ये जो पहली वेबसाइट हमारे सामने खुल के आ रही है हिंदी टाइपिंग टेस्ट में मंगल फॉन्ट, इसको क्लिक करते हैं और इसको वेबसाइट को क्लिक करने के बाद से ये थोड़ा सा नेट का इशू है, अभी खुल रहा है। ये जो है देखिए इस तरह का कुछ इंटरफेस हमारे सामने खुल के आता है। तो इसको हम जूम इन करते हैं और इसमें दो तरह का दिखाया गया है कि एक बिगिनर के लिए है और एक जो है एडवांस फीचर, एडवांस वर्जन के लिए है। तो गाइज इसके द्वारा ये ऊपर वाले फीचर को अगर आप क्लिक करते हैं तो इसमें 8 अध्याय दिया गया है। ये बिगिनर के लिए है। इसमें बताया गया है कि किस उंगली से किस की को प्रेस करना है। उसके बाद से दूसरी हमें दिया गया है यहाँ पे एडवांस। एडवांस वाले में हमको बताया गया है कि एडवांस जो जिन बंदों का टाइपिंग अच्छी स्पीड आ रही है या टाइपिंग कर रहे हैं वो अपना यहाँ पे टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हैं। इसके लिए हमको यहाँ पे एडवांस वाले पे क्लिक करना होगा। एडवांस वाले पे क्लिक करते ही हमारे सामने कुछ इस तरह का पेज खुल के आता है जिसमें हमको यहाँ पे जो अपना टाइमर सेट करना होगा। यहाँ पे अपना हमको नाम डालना होगा। नाम डालने के बाद से यहाँ स्टार्ट बटन पे क्लिक करते ही टाइपिंग स्टार्ट हो जाती है। तो देखिए कुछ इस तरह का हमको एक पैसेज मिलता है जिसको हम टाइप करते हैं और यहाँ पे हमको टाइपिंग स्पीड, एक्यूरेसी सब कुछ दिखाया जाता है। गाइज ये रहा हिंदी की बात। अगर हम इंग्लिश की टाइपिंग करना चाहें तो इसके लिए हमें आना होता है टाइपिंग टेस्ट में। यहाँ से हमको पैसेज सेलेक्ट करना होता है इंग्लिश का और इंग्लिश का फॉन्ट सेलेक्ट करते ही यहाँ पे एक ऐड दिया, ऐड को हम करते हैं बैक और आ जाते हैं अपने। थोड़ा सा नेटवर्क का इशू है गाइज, आ गया ये इंग्लिश। इंग्लिश में भी इसी तरह का दो है। इसमें बिगिनर के लिए है जिसमें एएस ये करके बताया गया है कि उंगली आपको कहाँ पे रखनी है, और दूसरा है एडवांस। एडवांस वाले में भी आपको पैसेज देगा जिसमें आपको यहाँ पे टाइमिंग की सिस्टम दिया है। आप जो टाइम चाहें उसको टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना नाम सेलेक्ट करिए, लिखिए और यहाँ से टेस्ट स्टार्ट करिए। ये गाइज बिल्कुल निःशुल्क वेबसाइट है। आप चाहें तो इस पे अपना टाइपिंग स्पीड 1 से 10 तक जो है, इसमें टाइपिंग स्पीड का 1 से 11 तक दिया गया है। आप यहाँ पे अपना टाइपिंग स्पीड चेक कर सकते हैं। तो गाइज अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिए, लाइक कीजिएगा। दूसरे वीडियो में हम बात करेंगे कि बाबा टाइपिंग पे या अदर ऑनलाइन टाइपिंग पे कैसे टाइपिंग किया जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।